दोस्तों आज मैं बनाऊंगा एक हाई स्पीड टेबल फैन और इस टेबल फैन को आप इजीली किसी भी 12 वोल्ट के एडेप्टर के साथ कनेक्ट करके आसानी से यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसे बनाने के लिए मैंने पीवीसी पाइप का यूज़ किया है और इसके साथ मैंने एक डीसी मोटर का यूज़ किया है। दोस्तों अगर आप इसे अपने घर पर बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, आप आसानी से इसे अपने घर पर बना सकते हैं। और दोस्तों अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आपके मोबाइल में मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं किसी भी प्रोजेक्ट से रिलेटेड टॉपिक पर तो वीडियो के नीचे आपको मेरे फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप मुझे फेसबुक पर डायरेक्ट फॉलो भी कर सकते हैं और मुझसे डायरेक्ट चैट में बात भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस टेबल फैन को बनाना सीख लेते हैं।
दोस्तों यहाँ पर हमारा टेबल फैन बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं इसे आपको चेक करके दिखाऊंगा कि ये कैसे वर्क करता है। दोस्तों अगर आपको इसका वायरिंग समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों इसे चलाने के लिए मैं यहाँ पर 12 वोल्ट 2 एम्पियर का एक डीसी एडेप्टर का यूज़ करूँगा और इस एडेप्टर को इस टेबल फैन के साथ कनेक्ट कर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा टेबल फैन चलने के लिए रेडी हो चुका है और ये अच्छी तरह से रन कर रहा है, आप देख सकते हो। दोस्तों इस टेबल फैन में मैंने एक स्पीड रेगुलेटर का यूज़ किया है, जिससे आप इस टेबल फैन को अपने हिसाब से इसका स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। और दोस्तों इस टेबल फैन को चलाने के लिए आपको 12 वोल्ट डीसी एडेप्टर का यूज़ करना होगा। मैंने इस टेबल फैन को रिचार्जेबल नहीं बनाया है। अगर आप इसे रिचार्जेबल बनाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं इस टेबल फैन को अपग्रेड करके इसे रिचार्जेबल टेबल फैन में कन्वर्ट कर दूंगा। और इसके साथ दोस्तों इसका जो फैन ब्लेड है ये भी ओपन है, इसे भी मैं चारों तरफ से केज से अच्छे से कवर कर दूंगा, जिससे छोटे बच्चे इसमें हाथ ना डाल सके। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा टेबल फैन बहुत अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो बहुत कम बजट में इसे आसानी से अपने घर पर बना सकते हो। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में सोशल मीडिया में शेयर कीजिए। और दोस्तों अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आपके मोबाइल में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।